बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आज मैं आपके लिए खांसी के लिए एक बहुत ही अच्छी टिप लेकर आ रही हूँ और वो बहुत आसान है बनानी और उसका बहुत फ़ायदा गले के लिए। ठीक है, चलें हम इसकी तैयारी की तरफ चलते हैं। चलें हम अपनी रेमेडी की तरफ आते हैं। और ये मैंने तकरीबन 2.5 इंच का लंबा पीस जो अदरक का छील कर ये इसका मैं कद्दूकस कर रही हूँ। ठीक है, ये इतनी अच्छी टिप है गले के लिए, बहुत ही अच्छी। गला दुख रहा होता है, इससे सुकून आ जाता है गले को। तो ये आप ज़रूर अप्लाई करें। और इस मौसम में और इस माहौल में जो ये कोविड-19 चल रहा है, इसमें ये बेहतरीन चीज़ है। अगर आपका गला नहीं ख़राब, फिर भी आप एहतियातन चाय का छोटा चमचा या आधा चम्मच, बच्चों को तो 1/4 ही दें, तो अब रात को ये लें ताकि गला साफ रहे। मैं अदरक किस चीज़ के साथ लेंगे? इसमें शहद मिक्स करेंगे, इसका जूस निकालेंगे और फिर इसमें शहद मिक्स करेंगे। अच्छा, बच्चे अगर पीते हुए उलझते हैं उनको ज़्यादा शहद भी डाल के दे सकते हैं। ज़्यादा करते हैं तो उनको पता नहीं चलेगा थोड़ा सा, क्योंकि अदरक गले में एकदम जाके लगता है। तो लेकिन ये कि सुकून आ जाएगा बच्चों को, खांसी का धस्का रुक जाता है इससे। आपने देखिएगा कद्दूकस की जो बारीक वाला हिस्सा ना, इससे आपने इसको करना है। ठीक है, वो जग में करके और उसको निचोड़ना वो नहीं, इस तरह करके इसका पानी निकालना है। और ये अदरक बाद में आप खाने में यूज कर सकते हैं। कोई ऐसा मसला नहीं, जग में डाल के लहसुन के साथ इसको बारीक बारीक पीस दें। इसका मैं जूस निकालूंगी। ये देखें, इस तरह ये बिल्कुल ये भर गया था इसे अदरक से। इसको साफ करने के लिए मैंने लकड़ी की स्टिक ली और इससे मैं इसको उतार रही हूँ। सारा अदरक उसका चिपका हुआ है। ठीक है, इसे आसानी से ये उतर रहा है। ये स्टिक तिक्का स्टिक है, तिक्का स्टिक है। मैंने इसमें 2 चमचे पानी डाला है और इसका ये और थोड़ी देर 5 मिनट रख दिया इसको। ठीक है, अब मैं इसको इसमें छान रही हूँ, क्योंकि ये मेरे पास बारीक छानी है तो मैं इसी में छान लूँगी। नहीं तो आप बारीक कपड़े में भी इसको छान सकते हैं, ताकि कोई रेश ना आए और गले में फिर वो परेशान ना करे। बाज़ बुखार के बाद इतनी खांसी होती है कि वो किसी चीज़ से नहीं रुकती। जब आप ये पियेंगे इंशाल्लाह आपकी खांसी रुक जाएगी। और एक मैं आपको बताऊँ टिप के, गर्म पानी जो है ना वो सबसे अच्छा कफ सिरप है। जब आपको खांसी ना रुके, आप गर्म पानी को यूज करें। चुस्की चुस्की लेके गर्म पानी पिए। आप गर्म पानी रख लें कप में और उसको चुस्की चुस्की पिए। बहुत गर्म भी नहीं कि जो गले को झील दे, लेकिन ये कि इतना अच्छा गर्म पानी जो है ना वो पिए। इस डॉक्टर ने बताया था कि सबसे अच्छा कप सिरप जो है ना वो गर्म पानी है। ये निकल आया। ठीक है, अब इसके अंदर हम जो है ना शहद मिक्स करेंगे। एक चम्मच, तकरीबन 4 चमचे हम इसके अंदर शहद डालेंगे। ठीक है, और फिर भी अगर बच्चों को ये बच्चे पीते हुए तंग करें तो आप थोड़ा सा और शहद डाल सकते हैं। इसको अच्छे से मिक्स करके बिल्कुल। मामा ये गारंटी मैं आपको देता हूँ, मैं नहीं आपको तंग करूंगा। हाँ, ये बड़े शौक से पी लेता है, क्योंकि गले को सुकून बहुत महसूस होता है।
हो गया और इसका कलर भी चेंज हो गया। अब इसमें ये ब्राउन सा हो गया क्योंकि शायद जो मिक्स हुआ इसके अंदर। बस ये इतना जो है ना आपने यूज करना है, ठीक है। पेल ब्राउन सा हो गया। किसी की ज्यादा तबीयत खराब है तो दिन में 2 दफा दे दें, 3 दफा दे दें, इससे ज्यादा नहीं देना क्योंकि अदरक है और शहद है, ये गर्म भी होता है, तो इससे ज्यादा नहीं देना। और गर्म पानी जो मैंने बताया वो जरूर यूज करें। और एक और टिप है कि चाय के अंदर अगर जैसे खुशक खांसी उठ रही है और वो रुक नहीं रही, बाज़ दफा रात को ऐसी उठती है कि खांस के इसके बुरा शेर हो जाता है, चाय बनाएं और उसके अंदर चंद कतरे जैतून के तेल के डाल के दें, गले में वो तरी आएगी और खांसी इंशाल्लाह रुक जाएगी, उसका दस्का फौरी तौर पे रुक जाएगा। तो ये 2-3 टिप्स मैंने आपको बताई हैं गले के लिए। ये हमारी आजमूदा टिप्स हैं, ये हमने अप्लाई की हुई है, ठीक है। तो इंशाल्लाह इससे आपको फायदा होगा। चलें जी, मुबशरा में पी के बताएगा कि इसका टेस्ट कैसा है। मुझे इसको चला लेना बेटा, इसको आपने भी जब इस्तेमाल करें तो इसको आपने चला लेना है पहले। चलो छोटे चम्मच लेना है। चलो गाइस, ये ऐसे ही है जिस तरह आप इंजेक्शन लगता है तो आपको ऐसा ऐसा आराम आता है, मगर आराम एकदम आ जाता है, आराम मुकम्मल आ जाता है। ये भी गले में जाके आपको एकदम लगेगा मगर थोड़ी सी देर में आपको आराम मुकम्मल दे देगा। हाँ, इसने मिसाल बहुत अच्छी दी है ये। और क्या नाम है, बाकी सही कह रहे हैं, एक दफा लगता तो है गले में, इंजेक्शन की तरह ही लगता है, लेकिन उसके बाद सुकून आ जाता है। इंजेक्शन आपको एक बार टिंच करता है और आपको तकलीफ होती है, उसके बाद आपको एकदम सुकून आ जाता है। इसी तरह ये भी आपके गले में टिंच करेगा, आपको तकलीफ होगी, फिर ऐसे ऐसा आपको ऐसे लगेगा आपके गला खुल गया, सुकून आ गया। चलें जी, आप हमें अपनी दुआ में याद रखें और हमारी तरफ से भी आपके लिए ढेरों दुआएं हैं। और guys, if you like my channel, so please don't forget to subscribe, comment, like and share, and प्यारा सा कमेंट दें। आप प्यारा सा कमेंट देना। चले, अल्लाह हाफिज। अल्लाह हाफिज।